देख सकते हो, आप सुन सकते हो फायरिंग हो रहा है, फायरिंग का आवाज़ सुन सकते हो इधर। देख सकते हो व्यू एकदम बढ़िया है, बढ़िया व्यू है एकदम। पानी दिख रहा है इधर। तो गाइस हम आए हैं पहाड़ में। नाउ वी आर इन हिल्स एरिया एंड going to, and you can see how the beautiful scene is. And this is my friend, he is coming with the helmet because helmet is very safety for us, and we left my helmet for my, oh sorry, Hindi. तो guys देख सकते हो हमारा माइक था नहीं ना, देख सकते हो कितना बढ़िया पहाड़ है इधर। देख सकते हो, आप सुन सकते हो फायरिंग हो रहा है, फायरिंग का आवाज सुन सकते हो इधर। देख सकते हो फायरिंग का आवाज हो रहा है इधर, और व्यू बढ़िया है, बढ़िया लग रहा है। बहुत लोग आए हुए इधर और बढ़िया लग रहा है एकदम प्लेस। देख सकते हो उधर। आप क्यों बोलना चाहते हैं? नमस्ते भाई लोग, इधर से यार थोड़ा लाइटिंग पर नहीं दीजिए। यस, हम लोग आज आए हैं पूरा पहाड़ के बीच में, थोड़ा पहाड़ के बीच में। यस, पता नहीं कौन सी जगह पर आ गया है। हाँ। लगता है हम लोग, हाँ, उधर खड़ा रहो सब। अरे हम लोग आए हैं, लगता है कि हम लोग हाँ, पूरा स्वर्ग में आ गए। स्वर्ग में आ गए। हाँ, वो देखो उधर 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 शिव माता, हाँ पार्वती माता, हाँ, महादेव, महादेव, हाँ गणेश जी बैठे हैं। बैठे हैं। देखो कितना सुंदर व्यू है। कितना सुंदर व्यू है। यस, जीवन में कुछ करना चाहिए। हाँ बीच बीच में पहाड़ में घूमना। क्रैम पेट्रोल का सीन कर रहे हैं हम। हाँ भाई लोग सतर्क रहो, हाँ सचेत रहो। हाँ किसी के घर में भी हाँ, हम लोग अभी वो तो तातरी नाचता है, वो तो तातरी। हाँ बोल। हम लोग अभी आए हैं जंगल, हाँ पहाड़ के जंगल के बीच। इधर देखो फायरिंग हो रहा है। लाइफ का कुछ पता नहीं दोस्त, हाँ, लाइफ किसी भी टाइम पे भी जा सकती है, आ भी सकती है। आ भी सकते हैं। यस, इज सुन रहे हो ये फायरिंग का आवाज है। हाँ, तो हमारा भी एक मकसद है ये आर्मी में जाने का। यस, तो आप लोग दुआ करो कि हाँ, ये हो जाए। हम भी एक दिन फायरिंग करें देश के लिए, मेहनत करें। मेहनत करें। यस, देश के देश के लिए कुछ कर सके। अधिक लाइटिंग इज नॉट कमिंग। तो आज साल का पहला दिन है। हाँ, आप सब लोग शस्त्र हो, यस, यही हम भगवान से दुआ करेंगे। हाँ, तो आप लोगों की जीवन में कोई भी दुख हो, यस, उस दुख को मिटा देना। हाँ, बीच बीच में कहीं घूमने जाना। यस, आप लोग घूमने जाओगे तो माइंड फ्रेश रहेगा। हाँ, आप लोगों का दिमाग ठीक से काम करेगा। यस, ओके। क्योंकि मुसीबत की घड़ी में दिमाग ज्यादा नहीं चलता। यस, इसीलिए इधर आना चाहिए। यस। हाँ।